सब्सक्राइब करंतु टेक्निकल सिंह को आउ नोटिफिकेशन बेल टाको दबाई देकी ओडिया रे सबले दमदार वीडियो देखंतु। तो हे सावने केमिति छ तुम माने मु आपन फ्रेंड असीम आपन स्वागत करछि टेक्निकल से आउडे इंटरेस्टिंग एपिसोड को। तो काली वीडियो चाटली Redmi फोन Redmi 6 है तापरे तो हां कहले छ किननी यार से फोन मते कहीं खास लगनी माने जोड़ा रेट रोची रेट ठीक अछि 6 टा जोड़ा 6 टा सेटा ठीक 6000 7000 भीतर बाकी अलगा जा किननी जति तुम इच्छा तुम खुशी तुम किना चाहिए किन पार मत जन पचार सजेसन पचार भाई किनबू कि कौन करू तो जदि तुम इच्छा मुझे कौन किननी से रेट तुमको आहरी भल भल फोन मिल जाए रियलमी अलग अलग टाइप 10,000 11,000 भितर आपको भल भल फोन मिल जाए। तो से फोन किन ए फोन एत मत खास लगनी जदि कह भी तापर मुझे बेसिक गोटे भिडियो बनईदेवी ठीक अच्छे। तो आज भिडियो हूँ कि चार्जर उपर तो चार्जिंग उपर तो ये देखो एडाप्टर चार्जर सब रखाई चार्जर रखी तो ये चार्जर फार्जर तो समस्त खराब होते निश्चित तो खराब हेले चार्जर जो खराब होते तो तुम निश्चय सेकेंड चार्जर भी गोटे कि दरकार पड़ो कि दरकार पड़ो तो आदि ओरिजिनल कहीं डुप्लिकेट कौटा प्राय दुकान को तुम जीव कि तो समस्त कहे भाई ये चार्जर डाटा केबल ओरिजिनल अच्छी भल अच्छी ना पूरा 1 नंबर 100% ओरिजिनल पूरा लंघा चलो किसी हेनी पूरा भाई ग्यारंटी दब कि वारंटी दब ना से जिन जिन वारंटी कहीं तो वारंटी दबनी कि ओरिजिनल कौन ओरिजिनल किना गले गोटे एडाप्टर ओरिजिनल किना गले 600-700 टका पड़ जाए तुमको एडाप्टर गोटे डाटा केबल गोटे ओरिजिनल किना गले 200-300 टका पाखापाखि तुम डाटा केबल ओरिजिनल पड़ो माने रेट पड़ो और वारंटी देवेनी इटा गोटे हम कि जदि किणव तो जदि किणुच तुम केयर आने ओरिजिनल जापर जदि तुम बाहर किणुच डाटा केबल कि किसी भी एडाप्टर बाहर किणुच जदि से ओरिजिनल कही किणुंट कि ओरिजिनल कहते तुम किणुच जदि भिडियो देख भिडियो तुम जापर जे कौ चार्जर तुमको ओरिजिनल रही केमी चिन्ह ओरिजिनल चार्जर डुप्लिकेट चार्जर से विषय पूरा डिटेल्स बताई। तो भिडियो स्किप न कर फास्ट क्लास तो निश्चय तुम किसी ना कि शिक्षा मिले और हेल्प हो भिडियो द्वारा। तो चलो डेट न कर भिडियो आरंभ करवा। तो देखो फास्ट ट्रिक तुम मानक बतई दूसरी जदि भी किसी डाटा केबल फास्ट किणुच डाटा केबल तो दुईटा ये रखी डाटा केबल कही पड़ा सॉरी तो दुईटा डाटा केबल अच्छी गोटे ओरिजिनल डुप्लिकेट अलग डाटा केबल पड़ी तो दुईटा ही रखी गोटे ओरिजिनल डुप्लिकेट ता भर मत कहल कौटा ओरिजिनल कौटा डुप्लिकेट कहीपर जापर मुझे जापर जदि मुझे खाली ये यूज कर जानी दूसरी ना जापर ना तेमी अंधारे नहीं दब समस्ते दुईटा जन एका लगे दुईटा जन ठीक लगुच पूरा मोटा ही ठीक अच्छे सब ठीक अच्छे तो जान केमी ओरिजिनल कौटा डुप्लिकेट जान केमी। तो देख गोटे ट्रिक तुम बतई दूसरी तो देख तुम बतई दूसरी केमी जान तो गोटे डाटा केबल दुईटा जन डाटा केबल पछ पॉइंट नौ ठीक अच्छे। तो एडाप्टर जब तुम नहीं तो मोबाइल कनेक्शन करने दुईटा जगह पॉइंट देखुची मोबाइल जो चार्जिंग लगा हम तो देख दुईटा जगह पॉइंट रहा तो मुझे मोबाइल तुम जोटा भी चार्जिंग लगौच तो मुझे पाखुड़ी आसे तो देख यहाँ गोटे डाटा केबल लगो जो डाटा केबलटा लगौच तो मोबाइल लगेला बेलू पिन देख ठीक अच्छे पिन देख तो उल्टा लगौचे हाँ देख पिन लगेली देख यहाँ देख गैप के रोज देख कि ना पिन टा लगेला गैपटा देख पार्छ जापर तो ये जो गैप रोचे ना यहाँ हूँ डुप्लिकेट तो ठीक से देखिए जापर ना जापर ना मत लगे ठीक से देखते देख के गैप रोचे देख ओरिजिनल लगेबी यहाँ जानते यहाँ लगे ये प्रोब्लेम है मैंने जान दिए डुप्लिकेट ओरिजिनल लगेबी देख पूरा पशिगला देख लो यहाँ हूँ फरक। तो ओरिजिनल डुप्लिकेट डाटा केबल फास्ट जिन यहाँ जान ये नोटिस गोटे फास्ट देखिए रखो ये नोटिस गोटे कर आउटे जिन कह भूल जाइए से रेकर्डिंग कर तो हाँ तुम जो डाटा केबल किणव ठीक अच्छे डाटा केबल जब तुम ब्रांडेड किणुच किसी भी दुकान ब्रांडेड किणुच वारंटी दौरान 6 मास कि 1 ईयर प्राय तो 6 मास वारंटी रहे तो 6 मास अधिक वारंटी दौरान कि वारंटी दौरान नॉर्मली पैकेट होगी भल ब्रांडेड वाला ओरिजिनल तुम जो शोरूम किणुच कि भल शोरूम किणुच ताल सी ओरिजिनल ठीक अच्छे से किसी प्रोब्लेम ना कि बाकी जब तुम ऑर्डिनरी कोड़ी बाहर भी दुकान किणुच कोड़ी बाहर किणुच ताले जो मुझे सब ट्रिक बतौच तुम से देखिकी किणव ओके। तो चलो वीडियो देखियो। सेकेंड हूँ कि डाटा केबल तुम जो नब प्राय मोटा डाटा केबल नब देखियो जो डाटा केबल किणुच तो से मोटा रही अच्छी डाटा केबल जो मोटा है तो फायदा रहा आउ गए नेक्स्ट पॉइंट हूँ कि देख डाटा केबल एडाप्टर पर बतेबी डाटा केबल बतई दूसरी तो ओरिजिनल डाटा केबल तुमको देख ये गोटे लोगो टाइप मिले देख ये लोगो देखिपार ना यहाँ ओरिजिनल देख के पॉइंट आर के पॉइंट डुप्लिकेट देखिए नोटिस दुईटा भल भल डाटा केबल यहाँ भी भल डाटा केबल भल रेट देखिए फोन सारे मिलती कि ओरिजिनल डुप्लिकेट भर फरक देख ठीक अच्छे। तो आर भी पॉइंट रही कि आर अलग टाइप रहा गोटे अलग माने बेसी बड़ हो आर सिंपल टाइप जेंटल टाइप नॉर्मल जमी रहा था से भाई जो पॉइंट आउ कि तो डुप्लिकेट चार्जर ये जो चिन्हटा ही न तो यहाँ गोटे सेकेंड पॉइंट सेकेंड रीजन देन आपको जो डाटा केबल को मोड़ तो मोड़ला जो छाड़ तो देख ओरिजिनल जोटा ना है ओरिजिनल जोटा से पूरा टेढ़ा मेढ़ा मैंने ओरिजिनल जोटा से टाइट रही तो पूरा सीधा डुप्लिकेट जोड़ा टेढ़ा मेढ़ा रही। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ हूँ डाटा केबल नेक्स्ट पॉइंट एडाप्टर तो एडाप्टर जोड़ा नब तो डुप्लिकेट एडाप्टर तो मो कौन रहा
छाड़ ड्रप करती तो बते दूसरी देखो डुप्लिकेट आडाप्टर तुम देखियो जो ये जो पॉइंट जहाँ देखियो ना ये जो भीतर जो साइज तो डुप्लिकेट आडाप्टर ये जो ये ठीक प्लेन नथिबो पूरा समान नथिबो आ एटा जो जिनसटा जोटा फिट ठीक से फिट होनथिबो ता भीतर जो तुम डाटा को लगेबो कि कोन लगुथिबो तो सेटा हलुथिबो आ ढिला हेगला वाला लागुथिबो जेंति कि अलगा टाइप लागुथो तुम ठीक से सेट होनथिबो पॉइंट देखो ठीक से नोटिस कर पार्छ तीनटा जगह पॉइंट देखो पूरा साइज समान सब जगह ठीक से लेयर जगह सब सामान ही बाहर बाहर नथिबो जो डुप्लिकेटर देखियो पूरा एटा कोन समान परफेक्टली थिबो डुप्लिकेटर पूरा भितरु पसी थिबो टिके लेयर ही बाहर थिबो कारण से सब जिंस काहे एते भितरु पसताए किबा डाटा केबल रे काहे कि पॉइंट गुरा अधिक अधिक देई थाए नॉर्मली तुम बते दोची तो डाटा केबल जो पॉइंट जगह अधिक अधिक देई थाए ए जो सॉरी यार मोबाइल गली गला तो देखो एडाप्टर जो ओरिजिनल पॉइंट जो नहीं रहता ना ये जो देखियो तुम डाटा केबल कनेक्शन करते खोजी देखो गोटे बड़ थी ठीक है जोटा बड़ अच्छी से डुप्लिकेटा यहाँ हूँ बड़ रोचे तो यहाँ हूँ डुप्लिकेट कारण कौन कहल सी बड़ एपाई बड़ देती कि सब जगह ठीक से फिट हो तो आमर जो डाटा केबल कि एडाप्टर दिखाई तो पर्टिकुलर जो फोन से फोन पर दिखाई ना कि आज जो एडाप्टर जो डाटा केबल दब तो डुप्लिकेट वाला तुम सब फोन पर सेट करने तो सी नॉर्मली टी बड़ रखता बड़ रखा द्वारा सी से डाटा केबल सबुटा जिन सेट हम तो सीटा हूँ मेन पॉइंट कि ये जो डुप्लिकेट जिन यहाँ तुम नोटिस कर जापर तो यही सब उपाय थी ओरिजिनल डुप्लिकेट डाटा केबल और एडाप्टर चिन्ह तो मत मु आशा कर तुम सब ठीक से जापर केमी चिन्ह कौन कर जान तो जो दुकान वाला जीव कि तुम पचार कह भाई डाटा केबल ओरिजिनल हाँ 100% ओरिजिनल किसी हम निये ना जो कह तो सागे सागे चेक कर देखिए भाई ओरिजिनल ना ये रेट कहूँ ये टका नब कि हम जदि ना तो से जगह नमस्ते करके मुंडिया मार साइड हो ठीक अच्छे से दुकान को जाऊनी आने दरकार नहीं कौन पैसा दब बेकार वेस्ट हो तुमको भल भल पूरा मस्त डाटा केबल देखे एडाप्टर देखिए कि बेस दिन लास्टिंग नहीं डाटा केबल मासे 15 दिन या तो 10 दिन भी खराब हो निजे मोर बहुत यूज करे डाटा केबल बहुत यूज कर बहुत फोपाड़ी देखी चाहिए जहाँ भी डाटा केबल किणुच जहाँ भी किणुच से देखी चाहिए किण पैसा को वेस्ट करनी मोर आशा कि तुम टंका भी नष्ट जमी न हो तो केमी लगे भिडियोटा प्लीज तले कमेंट करी कह भिडियो जब भल लगे तो लाइक कर अलग किसी टॉपिक जाना चाहो कि अलग किसी टॉपिक पर आने तुम इच्छा अच्छी किसी टॉपिक नुआ बनवाई तो मत तले कमेंट कर भाई ये टॉपिक भिडियो बनई दियो तुम निश्चय तापर चेष्टा करी भिडियो बनई देवाई तो हाँ एवं जाए तुमको कहनी कि सब्सक्राइब करने तो सब्सक्राइब जब करन तो सब्सक्राइब कर दिया तले जो रेड कलर बटन अच्छी सब्सक्राइब कर आप क्लिक कर सब्सक्राइब करके आमर टेक्निकल गैंग जोड़ा ओडिया टेक्निकल गैंग टेक्नोलॉजी गैंग जोड़ी जाओ कारण ये टेक्निकल टेक्नोलॉजी भल भल भिडियो आसो भिश्वास होनी तो 3-4 भिडियो देखिए देखो मस्त मस्त भिडियो चढ़ा है पसंद आस सब्सक्राइब कर ना ना ठीक है तो जोड़ी सब्सक्राइब करके 20,000 सब्सक्राइब होगा आसलानी आमर तो भल लगुच खुशी लगुच तो जल्दी आम तुम 20 सपोर्ट आ तुम भल पाए जो एत दूर जाए आसिले आम बहुत स्लोली हो 1.5 वर्ष होगा 20,000 हाँ स्पेशल गोटे भिडियो आनी मुझे तो ये भिडियो रोचे नमस्कार गुड बाय खुदा हाफिज।